الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَنكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ وقال تعالى وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ صدق الله العظيم. محترم بزرگو بھائیو دوستو, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور کرم ہے کہ اس نے بے شمار نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے. اتنی نعمتیں ہیں کہ اس کو شمار کرنا چاہے تو کسی کے بس کی بات نہیں ہے کہ اس کی نعمتوں کو شمار کیا جا سکتا. ان گنت نعمتیں ہیں, اور اس پر قرآن نے صاف یہ بات کہی, ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو, گننا چاہو تو نہیں گن سکتے. یہاں تک تو ہم سب سنتے چلے آ رہے ہیں, لیکن ایسا قرآن کریم میں کیوں کہا گیا کہ تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو نہیں گن سکتے؟ اس کی ایک خاص وجہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ پاک نے ایک اور جگہ پر جہاں نعمتوں کا تذکرہ ہے وہاں یہ بات ارشاد فرمائی ہے, اسبغ علیکم نعمہ ظاہرتا و باطنا, اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اوپر اپنی ظاہری باطنی نعمتوں کو بہایا ہے. جتنی اس کی حد ہوتی ہے اس حد سے کوئی چیز پار ہو جائے تو اس کو بہانا کہا جاتا ہے. کامل کوئی چیز کرنی ہے تو اس سے اوپر مکمل ہوتا ہے, اس سے اوپر اکمل ہوتا ہے. تو حد سے زیادہ کوئی چیز دینا اور حد سے زیادہ نوازنا یہ اللہ کی شان ہے. اسبغ علیکم نعمہ, اس رب نے تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو بہایا ہے, یعنی جتنا استحقاق تمہارا ہو سکتا تھا اس سے زیادہ اللہ پاک نے بے شمار نعمتیں بہائی ہیں. اور ظاہر سی بات ہے, ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ کوئی چیز کسی کو دی جائے یا کسی کے برتن میں ڈالی جائے تو اس میں لمٹ رہ سکتی ہے, لیکن کسی چیز کو بہا دیا جائے اس پہ لمٹ نہیں رہتی, وہ اندازے سے اور زیادہ ہوتی ہے. اس لیے اللہ پاک نے یہ بات ارشاد فرمائی, ان تعدوا نعمت اللہ, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے, کیونکہ اللہ پاک نے نعمتیں صرف دی نہیں ہیں, دی ہیں اور بہائی ہیں. جب بہا دیا ہے تو اس کو ہم گن نہیں سن سکتے. بے شمار چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو ہم سمجھ نہیں سکتے کہ یہ نعمت ہے یا نہیں ہے, لیکن استعمال کر رہے ہیں. اور کچھ نعمتیں ایسی ہیں جس کو اللہ پاک نے نعمت کہہ کر بیان کیا ہے, جیسے صحت اور فرصت کے بارے میں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس, دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جس میں بہت سارے لوگوں کو دھوکہ ہو جاتا ہے. اولاً اس کو نعمت سمجھتے ہی نہیں, یا جو نعمت کا اعتراف اور سمجھ لیتے ہیں تو اس کا وقت پر کیسے استعمال کرنا ہے, اس کو کیسے یوز کرنا ہے, وہ سارے طور طریقے ان کے ذہن سے یہ چیزیں نکل جاتی ہیں. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ نعمت ہوتے ہوئے بھی بندہ شکر گزار نہیں ہوتا ہے. خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دین اسلام کو بھی نعمت فرمایا ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, میں نے تمہارے اوپر اپنی نعمت کو کمپلیٹ کیا ہے, مکمل کیا ہے. تو یہاں نعمت سے مراد اسلام ہے, دین اسلام ہے.
जो जो चीज़ें अल्लाह की तरफ से खुसूसी तौर पर जिसको नेमत कहकर बयान किया है वो तो हमें याद होनी चाहिए, उसका हमें कम अच्छे तरीके से और ध्यान और तवज्जो के साथ उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था कि आपको कोई चीज़ खुशी मैसर होती थी और कोई अच्छी अच्छी बातें मिल जाती थी और अच्छे काम हो जाते थे और खुशी कामयाबी कोई मिलती थी तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सजदे शुक्र अदा फरमाते थे। गरचे यहाँ मुहद्दिसीन ने यह लिखा है कि यहाँ सजदे शुक्र से मुराद सजदे सलात है, नमाज पढ़कर अल्लाह का शुक्रिया अदा करते थे। बाज़ मुहद्दिसीन ने लिखा है कि नहीं, सिर्फ सजदा कर लेना यही नमाज के लिए शुक्रिया के लिए काफ़ी हो जाता है। बहरहाल शुक्रिया अदा करना ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो असल में ये बता रहा था कि अल्लाह पाक ने इसको भी नेमत कहकर बयान किया है। अब जो नेमतें मिलती है उसका इस्तेमाल सही हो तो नेमत देने वाला उससे राज़ी होता है। हमने अगर किसी को कोई एकाध जोड़े कपड़े दिए हैं या कोई और चीज़ दी है और अगर वो बंदा उसी में उसी तरीके से इस्तेमाल करता है तो देने वाला उससे खुश होता है कि हमारा दिया हुआ काम में आया, बंदा इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन अगर उसी चीज़ को अगर वो मिसयूज़ करता है, खुद पहनता नहीं है दूसरों को दे देवे, या पहनता है लेकिन उसका कोई ध्यान ही नहीं है कि फ़लाँ साहब की तरफ से या फ़लाँ साहब ने दिया है, न कभी ज़बान पर जज़ाकल्ला के अल्फाज होते हैं, कुछ भी नहीं होता है, तो देने वाला उससे खुश नहीं होता है। नियामत का तकाजा ये है कि उसको मुनईम यानी देने वाले की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल की जाए, ये है उसका शुक्रिया। अल्लाह पाक ने दीन इस्लाम से हमें नवाजा है, इसका शुक्रिया ये है कि उस दीन के तकाज़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारी जाए। किसी भी पोजिशन में हो, किसी भी हालत में हो, हर वक्त अल्लाह ताला का ध्यान, अल्लाह की तवज्जो और अल्लाह की तरफ हमारा ध्यान रहना चाहिए कि दीन इस्लाम एक नेमत मिली है तो हमें चाहिए कि हम उसको उसकी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करें, यानी पूरा इस्लाम अपनी ज़िंदगी में ले आए। कहने का मकसद ये है, उदखुलु फिस्सिल्म काफ़ा, कि इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ, ये इसी नेमत का तकाजा है, ये इसी नेमत का शुक्रिया है कि तुम पूरा पूरा इस्लाम अपनी ज़िंदगी में ले आओ, चाहे खुशी का मौका हो चाहे गमी का मौका हो, कोई चीज़ कोई ऐसी बात नहीं छोड़ी दीन के अंदर के जहां बंदे को रहनुमाई ना मिल सकती हो, जहां उसको गाइडलाइन ना मिल सकती हो, ऐसा कोई इशू छोड़ा ही नहीं गया। कदम कदम पर इंसानों की रहबरी और रहनुमाई का इंतज़ाम किया गया है। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लेकर आए वो क़यामत तक के लिए बाकी रहने वाला दीन था। ये टेम्पररी और कुछ ज़माने के लिए, कुछ सदियों के लिए नहीं है कि जिसके बाद चेंजिंग करनी पड़े, ये तो हमेशा के लिए दीन अल्लाह पाक ने हमें दिया है, तो ये कामिल मुकम्मल है। क़यामत तक आने वाले मसाइल का हाल इसमें अल्लाह पाक ने बयान कर दिया है। तो खुशी का मौका हो या गमी का मौका हो, वो शरीयत सुन्नत के मुताबिक वो काम किया जाता है, उससे अल्लाह ताला राज़ी होते हैं। जैसे हमारे यहाँ आज के दिन निकाह की मजलिस है जुमा की नमाज के बाद, तो ये खुशी का मौका है, इसलिए कि इससे मुआशरा और इससे समाज पाकीज़ा बनता है। सालेह और अच्छे मुआशरे के लिए ज़रूरी है कि दो अच्छे ख़ानदान का निज़ाम वजूद में आ जाए, और दो ख़ानदानों का निज़ाम जो वजूद में आता है वो मियां बीवी के मिलने से वजूद में आता है। जहां मियां बीवी का ताल्लुक होता है उससे दो ख़ानदान बनते हैं, और दो ख़ानदानों में जो तहारत, जो पाकीज़गी, जो दिल की सफाई, आंखों की सफाई, आंखों की तहारत, ये सारी चीज़ों का असर फैलता है तो माशरा उससे खूबसूरत और पाकीज़ा बनता है। तो जितना ज़्यादा मजबूत ताल्लुक़ होता है मियाँ बीवी का, उतना ख़ानदान का निज़ाम मुकम्मल मुस्तहकम होता है, और जहाँ निज़ाम ख़ानदान का मुस्तहकम हो तो मुआशरा उससे मजबूत होता है। तो सारी बातों का घुमा फिरा के मतलब मसला यहीं आकर आकर रुकता है कि मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात सही होने चाहिए। अगर ये ताल्लुक़ सही हैं तो आगे वाले ऊपर की सारी इमारतें, सारी बुनियादें, नीचे ऊपर सब मजबूत होता जाता है। और सालेह मुआशरे के लिए सालेह ख़ानदान का वजूद और सालेह ख़ानदान के लिए सालेह मियाँ बीवी का वजूद होना चाहिए। अच्छे अच्छी ज़िंदगी गुजारे, आपस के हकूक़ का लिहाज किया जाए, आपस की एहतराम और आपस के कामकाज में एक दूसरे का ख्याल रखा जाए, इससे मियाँ बीवी के ताल्लुकात अच्छे बन जाते हैं।
हर एक की चाहत ये कि बस मैं अपने हक अदा करूँ ना करूँ, लेकिन सामने वाला मेरा हक अदा करे। तो इससे माशरा तबाह होता है, ख़ानदान के ताल्लुकात ख़राब होते हैं और मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात भी ख़त्म हो जाते हैं। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से ये बात इरशाद फरमाई कि अली, बिरून खाना यानी घर के बाहर के कामकाज तुम करोगे और घर के अंदर के कामकाज मेरी बेटी फातिमा करेगी। ये काम डिवाइड किया गया ताकि निज़ाम अच्छा चल सके, ख़ानदान का निज़ाम बाकी रहे, माशरे का निज़ाम बाकी रहे, घर का निज़ाम बाकी रहे। इसलिए काम तकसीम किया गया कि बाहर के कामकाज शौहर के ज़िम्मे रहेंगे, अंदर के कामकाज बीवियों के औरतों के ज़िम्मे रहेंगे और दोनों अपने अपने ज़िम्मेदारी को निभाते रहेंगे तो घर अच्छा तैयार होगा, उसकी बुनियाद मजबूत रहेगी। तो इसी तरीके से हमेशा से ये सिलसिला चला आ रहा है और चलता रहेगा। और ये ताल्लुक़ इतना मजबूत ताल्लुक़ है मेरे भाइयों कि ये जन्नत से बना हुआ ताल्लुक़ है। ईमान और निकाह ये दो नियामतें ऐसी है कि जो ये जन्नत में जाने के बाद भी उनके पास रहेगी, बाकी दुनिया की हर चीज़ यहाँ रह जाएगी। निकाह और ईमान ये बंदे के साथ रहेगा, जन्नत में जाने के बाद भी वही मियाँ बीवी साथ में रहेंगे। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने वजूद बख्शा, पैदा किया और ढेर सारी नियामतें जन्नत में होने के बावजूद आदम अलैहिस्सलाम के दिल में एक खला महसूस होता था, एक कमी का एहसास होता था। अगर अल्लाह ताला चाहते तो और नियामतों में इजाफा फरमा देते और ज़रा उसका डेकोरेशन अच्छा कर देते कि मेरे बंदे आदम का जी लग जाए और इसके दिल की उदासी ख़त्म हो जाए, लेकिन अल्लाह पाक ने वो काम नहीं किया। अल्लाह पाक ने उनके लिए बीवी का इंतज़ाम कर दिया। जहाँ बीवी को अल्लाह पाक ने बना दिया, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, आदम अलैहिस्सलाम फ्रेश हो गए, अब इनका जी लगने लगा, क्योंकि ये सुकून की चीज़ है, इससे बंदे को राहत और इत्मीनान मिलता है। इसकी वजह से बंदा अपनी ज़िंदगी की किताब खोल के रखता है कि मुझ पर ये परेशानी है, मेरे लिए ये अच्छे हालात है, ये खबरें हैं, सारी चीज़ें सामने वाली अपने घर वालों के सामने शेयर करता है, जिसकी वजह से तसल्ली के कलिमात मिलते हैं तो बंदे की धरास बनती है, उसका दिल मजबूत होता है। इसलिए ये कनेक्शन और ये ताल्लुक़ को मजबूत रखना चाहिए और हर वक्त इसको निभाने की पूरी कोशिश होनी चाहिए। मियाँ बीवी दोनों का दोनों मिलकर घर के निज़ाम को सही चलाएंगे तो पूरा निज़ाम ऊपर वाला अच्छा चलेगा, नीचे भी निज़ाम सही चलता रहेगा। और निज़ाम हो तो वहाँ नाज़िम बेहतर होना चाहिए। यह अल्लाह की तरफ से एक देन है कि बासलाहियतें औरतों में होती जो मर्दों में नहीं होती, और बासलाहियतें जो मर्दों में होती वो औरतों में नहीं होती, और जो औरतों में है वो मर्दों में नहीं है, यानी किसी न किसी सलाहियत में खसूसियत दोनों को हासिल है। तो उसका लिहाज करके एक नाज़िम और एक मैनेजर होना चाहिए था जो निज़ाम चला सके। तो उसके लिए अल्लाह पाक ने मर्द का इंतखाब किया कि मर्द को नाज़िम बनाया जाए, उसको निज़ाम संभालने की जिम्मेदारी उसको दी जाए। इसलिए कहा कि अर्रिजालु क़वामूना अलन्निसा, कि मर्द ये अपनी औरतों पर हाकिम रहेंगे, ज़िम्मेदार तरीके से ज़िम्मेदारी को निभाते रहेंगे, इससे घर का निज़ाम अच्छी तरीके से चलता रहेगा। फिर दोनों के हुकूक़ शरीयत में बयान किए गए कि आपस का एहतराम किया जाए, आपस का रिस्पेक्ट होना चाहिए, तू तारी तू तेरी, इस तरीके से आपस के ताल्लुकात नहीं होने चाहिए कि जिससे घर का निज़ाम दरहम बरहम हो सके। हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के लिए मर्दों के जो हक बताए, जो मकाम मर्तबा बयान किया है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तिर्मिज़ी की रिवायत है, आप इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी के सामने सजदा करने की इजाज़त होती, अगर किसी के सामने सजदा करने की इजाज़त होती तो मैं औरत से कहता कि अपने शौहर के सामने सजदा करें। इतना बड़ा मकाम है। लौकुन तो आमरू कि अपने शौहर के सामने सजदा करे, इतना ऊंचा मकाम शौहरों को नबी अलैहिस्सलाम ने दिया है। किसी की इजाज़त नहीं है, न उम्मती अपने पैगंबर के सामने सजदा कर सकता है, न शागिर्द अपने उस्ताद के सामने सजदा कर सकता है, न मुरीद अपने पीर के सामने सजदा कर सकता है, न कोई छोटा अपने बड़े के सामने सजदा कर सकता है। अगर इजाज़त होती तो औरत अपने शौहर के सामने सजदा कर सकती थी। इतनी रिस्पेक्ट दी गई शरीयत के अंदर।
लेकिन चूंकि ये है ही नहीं, इसका इजाज़त का मसला ही नहीं है। लेकिन मकाम बताया नबी अलैहिस्सलाम ने कि शोहरों का ये मकाम होता है कि वो हाकिम है, वो नाजिम है, इनका एहतराम होना चाहिए, इनके हुकूक का लिहाज करना चाहिए। हदीस पाक में आता है आज़मुन नास हक़्क़न अलल मरा, सबसे बड़ा हक तमाम लोगों में से सबसे बड़ा हक औरत के ज़िम्मे अगर है तो उसके शोहर का हक है, शोहर को तरजीह दी जाए। यानी थोड़ी देर के लिए हम समझे कि अगर किसी औरत को ये ऑप्शन दिया जाए कि तेरे साथ तेरे माँ बाप है, तेरे भाई बहन, तेरा घर, सारी चीज़ें हैं और एक तरफ तेरे लिए शौहर है, बोल तेरा फैसला क्या है, अगर वो डिसाइड करे कि मुझे अपने शौहर के साथ रहना है, इसका डिसीजन कम्प्लीट है, शरीयत के मुताबिक है, कम्प्लीट इसका फैसला है। इतना बड़ा मकाम मरतबा शौहरों को दिया गया है। तो मेरे भाइयों, ये चीज़ें हम जहन में रखें, ऐसे उसको ना गुजारे। औरतों के हक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, शोहरों से कहा गया कि ये तुम्हारे साथ रहेगी, हमेशा के लिए तुम्हारे साथ रहेगी, तुम्हें इनके साथ अच्छे सुलूक करने हैं, अच्छे तरीके से इनके साथ पेश आना है। खुद नबी अलैहिस्सलाम फरमाते, खैरुकुम खैरुकुम ले अहलिही अना खैरुकुम ले अहली, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा हो और मैं अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा हूँ। और आपने अच्छी ज़िंदगी गुजार के बताया, हम तो एक शादी करते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने 11 शादियाँ की, बयाफ़क्त एक वक्त में 9 बीवियाँ आपके निकाह में मौजूद थी, लेकिन आप अलैहिस्सलाम हर बीवी के साथ इस तरीके से पेश आते थे कि हर आपकी जौजा, हर आपकी बीवी ये समझती थी कि मेरे आका मुझसे ही ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, इतना रिस्पेक्ट दिया जाता था। गलतियाँ सबसे होती हैं, चुप तो सबसे हो जाती है, कोई फरिश्ते की मखलूक में से तो कोई आया नहीं, शोहर भी इंसानों में से, औरत भी इंसानों में से, और इंसान भूल भुलैया होता है, उसका मादा ही, उसका मटेरियल यही है इंसान। उलमा समझते हैं कि इंसान ये निस्यान का लफ्ज़ है, इसके अंदर भूल चुक है ही, उससे भूल चुक हो सकती है, लेकिन दरगुजर करना, माफ़ करना, मोहब्बत के साथ पेश आना, ये तालीमात भी इसी लिए रखी गई है। इस तालीमात की, अच्छे अखलाक की तालीमात की हिकमत और फलसफा यही है कि भूलें होने वाली हैं, चूक होने वाली है, हुकूक में ख़ता हो सकती है, लेकिन ये तालीमात भी याद रखी जाए और आपस की मोहब्बत के साथ रहने को सिखा जाए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने पहली बात की इरशाद फरमाई, अस्किनुहुन्ना मिन हैथु सकनतुम, सॉरी ये आयत कुरान की है, ये कुरान की बात है, अस्किनुहुन्ना मिन हैथु सकनतुम मिन वुजदिकुम, कि तुम अपनी औरतों को वहाँ रखो जहाँ तुम रह सकते हो, जहाँ तुम्हें रहना है वहाँ अपनी औरतों को साथ में रखो जितना तुमसे हो सके, तुम्हारी कोशिश ये हो, क्योंकि वो तुम्हारे लिए अपने घर बार को छोड़ कर आ रही है, तो उसको तुमको अपने साथ ही रखना चाहिए। कोई मुस्तकिल ऐसा कोई प्रॉब्लम है कि नहीं रख सकते, मजबूरी है, वो अलग बात है, आर्जी तौर पर टेम्पररी किसी का मसला हो, लेकिन सही तालीम तो ये कि औरत अपने शोहर से करीब होनी चाहिए। और यही नुक्ता आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और हजरत हव्वा की पैदाइश में लिखा है कि हजरत हव्वा को जो पसली से पैदा किया गया तो दिल और पसली आपस में करीब रहते हैं, इससे पता चलता है कि उस औरत अपने शोहर से करीब रहनी चाहिए। तो ये बताया गया, अस्किनु हुन, जहाँ तुम रहो अपनी बीवी को रखो, इंतज़ाम उसके लिए अच्छा करो, वातुन्निसा सदुकातिहिन्ना निहला, औरतों का तुम महर अच्छी तरीके से अदा किया करो, उसका एहतराम उसमें मौजूद होना चाहिए, उतना महर उनका अदा किया जाए। अलल मुसी कदरहु अलल मुख्तिरी कदरहु, औरत का खर्चा पानी शोहर की हैसियत के मुताबिक होना चाहिए, ऐसा नहीं है, औरतें ऐसा ना समझे कि हम फला के घर में ये चीज़ें देख कर आए तो हमारे घर में आनी चाहिए, या फला औरतों के हमने ऐसे लिबास देखे तो हमारे लिबास ऐसे होने चाहिए, ये डिमांड अपने शोहरों को परेशान करने वाली डिमांड है। माँ बहनों को याद होना चाहिए कि अपने शोहर से ऐसे मुतालबे ना करें कि शोहर हराम में पड़ जाए, हलाल की बॉर्डर क्रॉस करके हराम में जाने पर मजबूर हो जाए, इतनी डिमांड ना की जाए कि जिससे शोहर हलाल हराम की तमीज़ ख़त्म करके कारोबार में मुबतला हो जाए और अपनी दुनिया आखिरत दोनों बर्बाद कर बैठे, इतनी सारी डिमांड नहीं होनी चाहिए। कुरान की बात है कि इतनी जितनी शोहर की हैसियत उतना औरत का ख़र्चा होना चाहिए, शोहर की हैसियत अच्छी है तो औरत का ख़र्चा पानी अच्छा होना चाहिए। तो हुकूक बैलेंस दोनों का बताया गया है,
और दोनों के आपस के हकूक अदा करने हैं और इस तरीके से ज़िंदगी गुजारी जाए तो मियाँ बीवी दोनों आपस में मिल के अच्छी तरीके से रहेंगे तो ऊपर ख़ानदान का निज़ाम अच्छा रहेगा। ख़ानदान का निज़ाम अच्छा है तो मुआशरा अच्छा रहेगा। और मियाँ बीवी अगर लड़ लड़ करते हैं पूरे दिन, तू तेरी होती रहती है, तो नीचे जो औलाद समझदार होती जाती उनके अंदर यही बातें आती हैं, यही गुस्सा, यही चिड़चिड़ापन, यही बातें, यही अल्फाज, ये सारी चीज़ें औलाद में ट्रांसफ़र होती हैं। गैर महसूस तरीके से औलाद हमारी तबाह होती है वो मियाँ बीवी के आपस में लड़ने की वजह से। पहली बात ख़त्म करो, हाँ बीवी को माफ़ करो, बीवी शोहर को माफ़ करे, झगड़ा ख़त्म करो, औलाद को महसूस ना हो कि हमारे माँ बाप लड़ रहे, वरना औरत तबाह, औलाद तबाह हो जाएगी। औलाद को हम तालीम नहीं दे सकते अगर हमारी ज़िंदगी में अखलाक नहीं है, तो औलाद को हम कैसे अखलाक दे सकते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने 9 बीवियों को रखा, अखलाक के साथ रखा, मोहब्बत के साथ रखा, इतनी मोहब्बत थी कि हर बीवी खुश रहा करती थी। आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा के ताल्लुक से लिखा है, मैं बात पूरी कर रहा हूँ। एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ लाए, हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा एक प्याले में पानी पी रही थी। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, आयशा से कहा कि या आयशा, बाज़ अल्फाज़ या हुमेरा, ठहर जाओ। तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने जहाँ प्याला मुँह से लगाया तब पानी पिया, रुक गई। नबी अलैहिस्सलाम आए, प्याला हाथ में लिया और आयशा से पूछा कि तुमने कहाँ से पानी पिया, तो बताया कि यहाँ से पानी पिया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसी हिस्से को अपने मुंह की तरफ लगा के वहाँ से पानी पिया और आयशा को मोहब्बत का सबक सिखाया कि मुझे तुमसे इतनी मोहब्बत है कि जहाँ से तुमने मुंह लगाया वहाँ मैं भी मुंह लगाने के लिए तैयार हूँ। ये थी मोहब्बत की बातें और ये थे मोहब्बत के अंदाज। लेकिन ये चीज़ हम जानते नहीं हैं और हमें बताई नहीं जाती हैं, और हम दुनिया भर के ड्रामे और दुनिया भर की फिल्में देखकर हम ऐसा महसूस करते कि ज़िंदगी तो ये गुजार रहा है। ऐसा नहीं है मेरे भाइयों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत उठा के देखो, कुरान हदीस उठा के देखो, इतनी बेहतरीन मोहब्बत वाली ज़िंदगी गुजारने के सबक सिखाए हैं। लेकिन कम नसीबी हमारी है कि हम जानते नहीं, पढ़ते नहीं, सुनते नहीं, और जो सुनते वो याद रखते नहीं, अमल में नहीं लाते, तो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, हमारी ज़िंदगी ऐसे ही गुजर रही है। इसलिए नए दुल्हे जो आइंदा बनने वाले हैं, जो पुराने दुल्हे हम सब हैं, वो सबको याद रखना चाहिए कि मोहब्बत के साथ रहें, मोहब्बत के साथ रहें। कितनी ज़िंदगी है, कब कौन मरेगा किसको मालूम है, मोहब्बत के साथ रहो, जाने के बाद पीछे वाले याद रखेंगे कि नहीं बेहतरीन लाइफ थी हमारी, बेहतरीन ज़िंदगी थी। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। कहाँ सुना हुआ मेरे लिए आप हजरात के लिए अमन का, हिदायत का, नजात का जरिया बनाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत पढ़ लें।